I am S.K. मिश्रा and I welcome you. मुझसे एक सवाल पूछा गया है, प्रश्न तुम्हारा, जवाब हमारा, उत्तर हमारा। मैं इसका जवाब दे रहा हूं। प्रश्न है खांसी। खांसी आजकल भी बहुत चल रही है और जाड़े के दिनों में तो विशेष रूप से खांसी बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत परेशान करती है। यदि इसके रामबाण की अंग्रेजी होती है पेनेशिया, रामबाण दवाई की अंग्रेजी होती है पेनेशिया। यदि इन दवाइयों का, जो देसी दवाइयां हैं, नुकसान करती ही नहीं है, अगर फायदा भी नहीं करें तो नुकसान का तो सवाल ही नहीं है, घरेलू उपाय हैं, कोई कहीं बाहर भटकने की जरूरत नहीं है, तो यदि इनसे लाभ मिल जाए तो कितना बढ़िया है। देखें, खांसी में तुरंत आराम पाने के लिए रामबाण घरेलू दवाएं बताएं, ये मुझसे पूछा गया था। घरेलू उपाय मैंने बताए हैं। नमक वाले, पहला है नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे करें। ये तो गले के लिए साधारण रूप में बहुत बहुत अच्छा रहता है। हल्दी वाला दूध पिएं, अधिक मात्रा में कोई चीज नहीं करनी है। हर्बल चाय पिएं, सेब का सिरका खाएं, ये तो स्वादिष्ट भी होगा। शीतोपलादी चूर्ण को शहद में मिलाकर चाटें, ये बिल्कुल रामबाण औषधि है। यदि आप ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से फायदा होता है और 2-4 दिन में खांसी चली जाती है। तुलसी के पत्तों को उबालकर काढ़ा बनाकर पिएं। 1 चम्मच हल्दी और अजवाइन को 1 गिलास पानी में इतना उबालें कि आधा रह जाए, उसके बाद आधा चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें। कच्ची हल्दी अदरक जैसी होती है। कच्ची हल्दी के रस को देर तक रखकर मुंह में चूसें। 1 चम्मच अदरक का रस शहद के साथ चाटने से सूखी खांसी समाप्त हो जाती है। गिलोय के रस को प्रतिदिन खाली पेट पीने से पुरानी खांसी भी गायब हो जाती है। लेकिन इनमें से कोई काम एकदम असर नहीं करता। रोजाना ऐसा करने से कुछ दिन रोजाना ऐसे करने से पूर्ण आराम मिल सकता है। कैसी लगी है मेरी वीडियो? लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू।